उसके पत्ते जो होते हैं वो अपने कपड़े पे चिपक जाते हैं। अगर आप जंगल में जाते हो तो इस तरह से वो चिपक जाते हैं, यह उसके पहचानने के लिए बहुत ही अच्छा है। नमस्कार दोस्तों, यह प्रश्निपर्णी है जिसका लेटिन नाम यूरारिया पिक्टा है। एक आयुर्वेद की औषधि है, दशमूल में इसका गणना होती है। उसका एक सिनोनेम सिंह पुच्छी है क्योंकि उसके जो फ्लावर है वो सिंह के पुच्छ के समान होने के कारण इसका सिनोनेम सिंह पुच्छी है। और उसका एक सिनोनेम दावनी है। दावनी यानी कि बहुत तेज़ी से फैलती है। एक जगह पे प्लांट होगा तो बहुत सारे प्लांट उसके साथ में भी होंगे, इसलिए उसका एक सिनोनेम दावनी है। चरक में उसमें अंगमर्द प्रशमन सोतहर बताया है। सुश्रुत संहिता में विदारी गंधादि गण है उसमें बताया गया है। चरक संहिता में उसे रक्तातिसार में उसके मूल का यूज़ किया गया है। यह रस में मधुर और तिक्त, गुण में लघु तीक्ष्ण है, मधुर विपाकी है, उष्णवीर्य है, त्रिदोष को शमन करने वाली औषधि है। सुश्रुत संहिता में उसके पृष्णिपर्णी स्वरस बकरी के दूध और तेल को सिद्ध करके में वातरक्त व्याधि में उसका यूज़ बताया गया है। और उसका वेदों में भी वर्णन है, थर्ववेद में भी वर्णन मिलता है। बहुत ही अच्छी औषधि है, दशमूल की औषधि है, लेकिन यह एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसे अपने आप कभी भी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, आयुर्वेद डॉक्टर के अंडर में ही यूज़ करनी चाहिए। उसके पत्ते जो होते हैं वो अपने कपड़े पे चिपक जाते हैं। अगर आप जंगल में जाते हो तो इस तरह से वो चिपक जाते हैं, यह उसके पहचानने के लिए बहुत ही अच्छा है। उसकी जो सरफेस होती है रफ़ होती है, इसीलिए वो पत्ते चिपक जाते हैं कपड़ों पे, और इस तरह से इजीली उसको पहचानने में आता है। यह उसके फ्लावर है, पत्ते आप देख सकते हो, बीच में वाइट लाइन होती है। फ्लावर भी बहुत ही सुंदर होते हैं, आप नज़दीक से भी देख सकते हो। और साथ में उसके बीज भी रहते हैं जो ये ग्रीन है, हरे हैं। पकने के बाद ये सीड्स जो होते हैं ये वाइट हो जाते हैं, आप देख सकते हो। ये उसके सीड्स हैं, पृष्णिपर्णी के सीड्स हैं, ये मंजरी में ही रहते हैं। और जो उसका रूट्स होता है, रूट्स भी हम आपको दिखाते हैं, ये इसके रूट्स हैं। चिकित्सा में ज़्यादातर इस रूट्स का ही इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन यह एक औषधि है, इसीलिए अपने आप कभी भी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, आयुर्वेद डॉक्टर के अंडर में ही यूज़ करनी चाहिए। धन्यवाद।